अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ 8 बजे की ब्रेकिंग न्यूज़ है कि पाकिस्तान अब मैच खेलने के लिए जा रहा है और 8:30 बजे मैच शुरू हो जाएगा। जी नाजरीन, ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी कि मैच रेफरी से माफ़ी मंगवाई। सलमान अली आगा जो कैप्टन है उससे उसने माजरत कर ली है। अब पाकिस्तानी टीम दुबई क्रिकेट ग्राउंड के अंदर अब पहुंच रही है और 8:30 बजे मैच शुरू हो जाएगा। ये अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ थी। हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तान ने जो मुकदमा रखा था आईसीसी के सामने वो कामयाब हो चुका है। दुआ है कि अल्लाह पाक इस तरह और मजीद कामयाबी दे पाकिस्तान को, इस तरह सुरखरू हो। ये वैसे इंतहाई घटिया किस्म का काम था हैंडशेक वाला, लेकिन अब पाकिस्तान मैच खेल रहा है। लेकिन ये पता नहीं कि मैच जीते ना जीते वो अलग बात है, लेकिन अब क्या रिश्ता